हेलो दोस्तों, अमरीश एसी टेक चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम सीखेंगे स्प्लिट एसी को इंस्टॉल कैसे करते हैं। स्टेप बाय स्टेप आज हम सीखेंगे, वन बाय वन करके पूरा टोटल कम्प्लीटली आज हम सीखेंगे कि कैसे हम स्प्लिट एसी को इंस्टॉल करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक अमरीश एसी टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूज़फुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो ये हमारा स्प्लिट एसी का इंडोर, इसे हम इंस्टॉल करने वाले हैं। सबसे पहले हम अपने प्लेट को ओपन कर लेते हैं। इसमें प्लेट लगा होता है, जो नया एसी होता है इंडोर में उसका हैंगर प्लेट उसके साथ में लगा होता है इंडोर के साथ में। इसे हम ओपन करके निकाल लेंगे। निकालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये हमारा पाइप है और ये हमारा वायर है और ये हमारा पाइप है जो आउटपुट जो जाएगा हमारे आउटडोर में। इसे हम धीरे धीरे सीधा कर लेते हैं, आराम आराम से इसे सीधा करते हैं ताकि पिंच ना होने पाए पाइप। वैसे तो बेंडर लगा होता है, इसमें कोने पे बेंडर लगा होता है। और ये हमारा ड्रेन पाइप हम रूम में ही निकालेंगे। और ये हमारा कनेक्शन हम आउटडोर में देंगे। ये हमारा वायर है, ये सप्लाई का वायर है जो हम इंडोर से लेके आउटडोर में देंगे। और इसका सप्लाई इंडोर का सप्लाई अंदर ही रूम में से ही निकालेंगे, आउटडोर में से नहीं आएगा। इसका सप्लाई हम कैसे करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर लाइन फेस, किसी किसी में होता है लाइन 1 लाइन 2 और किसी किसी में होता है लाइन और न्यूट्रल। इस तरह से होता है। यहाँ से हम वायर को डालेंगे और पीछे से हम निकाल लेंगे, क्योंकि पीछे से पाइप के साथ में जाएगा। इसे हम देखिए, इसका कलर कोड यहाँ पे ध्यान रखना है। जिस तरह से यहाँ पे हम कलर कोड के साथ जो इंडोर में लगाएंगे उसी तरह से बिल्कुल हमें आउटडोर में भी लगाना है। यहाँ पे लाइन 1 में, लाइन 2 में, और यहाँ पे एक यस का एक कंट्रोल का वायर होगा और एक अर्थिंग का वायर होगा। जिस तरह से हम यहाँ पे लगाएंगे, यहाँ पे देखिए हम फर्स्ट नंबर पे हम रेड का वायर लगाएंगे। जो भी आप लगा रहे हैं अपने दिमाग में रखना है, उसी तरह से आउटडोर में भी लगाना है, क्योंकि आप गलत लगा देंगे तो एरर आएगा और कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होगा या फिर कुछ और प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसलिए जिस तरह से आप इंडोर में लगा रहे हैं, यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे हम लाइन पे रेड वायर को लगाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, और सेकंड नंबर पे न्यूट्रल में ब्लू वायर है और तीसरे नंबर पे हमारा, इसके बाद हम इसे कवर कर देंगे। आपको ध्यान रखना है कि जो वायर आपने इंडोर में लगाया उसी तरह से आपको आउटडोर में भी लगाना है। यहाँ पे प्लेट का साइज लेंगे, जैसे हमें होल करना है एक दीवार में। अब यहाँ पे रख के, सेंटर में रख के, जहाँ पे हैंगर करना है इंडोर का, यहाँ से हम इंची टेप से यहाँ पे नाप लेंगे। पाइप के सेंटर पे लगाएंगे, सेंटर से और प्लेट के बीच में कितना गैप है, क्योंकि उतने पे ही हमें होल करना है पाइप बाहर निकालने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग 3.5 इंची का है। यहाँ पे 3.5 इंची वॉल में भी नाप करके आप यहाँ से नाप के पेन से आप निशान मार्क लगा लें कि आपको होल कहाँ से कहाँ करना है। आपको ध्यान रखना है कि होल बाहर ना दिखने पाए। इंडोर लगाने के बाद आप यहाँ से, आपके पास हैमर होना चाहिए, यहाँ से 3-4 होल करेंगे। होल करने के बाद आप फिर हथौड़ी से, छीने से मार करके आप देख सकते हैं यहाँ पे होल हो चुका है। आप फिर से निशान आप देख लें कि कहाँ आपको अब हैंगर आपको लगाना है। इसलिए आप, और हैंगर लगाते समय आपको ध्यान रखना है कि आपका लेवल में होना चाहिए, बिल्कुल नीचे ऊपर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सेंटर लेवल में होना चाहिए। इसलिए आपके पास लेवल पट्टी भी होना चाहिए। यहाँ से पेन से हम मार्क लगा लेंगे कहाँ कहाँ होल करना है। स्क्रू लगाने के लिए कम से कम 5-6 स्क्रू लगा सकते हैं। ड्रिल मशीन से आप होल मार के जितना भी आपको यहाँ पे गिट्टी लगा देंगे, वाइसर भी कुछ लोग कहते हैं। इसे लगाने के बाद आप यहाँ से स्क्रू टाइट कर देंगे इसे। अब यहाँ हमारा प्लेट का काम ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे देखिए वायर निकालने के लिए कंपनी की तरफ से यहाँ पे जॉइंट दिया रहता है कि आप वहाँ से काट करके निकाल लें। वहाँ से हम इंडोर के लिए वायर निकालेंगे और यहाँ से ड्रेन पाइप निकालेंगे, क्योंकि रूम में ही हमें ड्रेन पाइप निकालना। यहाँ से हम इंडोर को फिट कर देंगे दीवार में।
पीछे जो हमने होल गिराया है वहाँ से पीछे से हम पाइप को निकाल देंगे आउटडोर में जाने के लिए। आप देख सकते हैं बिल्कुल फिक्स बैठा है इंडोर हमारा। जहाँ हमने होल किया था होल बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। इस तरह से आप इंडोर को फिट कर सकते हैं। अब बात आती है हमारा आउटडोर में कनेक्शन देने का। जो हम पाइप का कनेक्शन देंगे और हमारा जो हम न्यूट्रल लाइन जो हम आउटसाइड को जो हम सप्लाई देंगे उसके लिए कनेक्शन करना है। अब यहाँ से पाइप को सीधा करते समय आप बहुत ही आसानी से धीरे धीरे करके आपको पाइप सीधा करना है। सीधा करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका होल ऊपर जो जा रहा है वो वहाँ से आप माप लें कि कितना लंबा पाइप है। उसके बाद आप यहाँ से कनेक्ट कर दें पाइप को। थोड़ा मैं जल्दी शॉर्टकट में वीडियो में कट के करके बनाया हूँ। यहाँ से पाइप को जॉइंट कर दें और पहले देखिए ध्यान रखिए कि मोटा पाइप जो सक्शन का होता है उसे पहले टाइट करते हैं। पतला पाइप हमेशा लास्ट में टाइट करते हैं, क्योंकि पतला पाइप पिंच होने का डर रहता है। इसलिए पहले आप मोटा पाइप को टाइट कर लें जो सक्शन लाइन होता है हमारा, और जो हमारा डिस्चार्ज लाइन होता है उसको बाद में टाइट करें, क्योंकि हमेशा पिंच होने का डर उसी का रहता है, क्योंकि बहुत हल्का होता है वो डिस्चार्ज लाइन हमारा। अगर उसे ध्यान नहीं देंगे तो फिर समझ लीजिए कि वो पिंच हो जाता है। इसे स्लाइड रिंच से बहुत अच्छे से हम टाइट कर लेंगे ताकि लीकेज होने का डर ना रहे। आप देख सकते हैं दोनों पाइप हमारा टाइट हो चुका है। अब इसे हम आउटडोर में कनेक्ट करेंगे। इस पाइप को पहले हम सक्शन को कनेक्ट करेंगे, उसके बाद ये डिस्चार्ज को कनेक्ट करेंगे। सक्शन पाइप को हम अच्छे से स्लाइड रिंच से टाइट कर लेंगे ताकि लीकेज होने के चांस ना हो। आप टेफ्लॉन टॉप का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वैसे तो इतने अच्छे फ्लेयर बनाती है कंपनी कि लीकेज होने के चांस नहीं होते। यहाँ से अब आउटडोर की भी सप्लाई कर लेंगे जिस तरह से आप इंडोर में दिए हैं। फर्स्ट नंबर पे लाइन पे आप रेड वायर को लगाएंगे और सेकंड पे आप ब्लू वायर को लगाएंगे जैसे आपने इंडोर में लगाया है। आपको दिमाग में रखना है, ये बात कभी भूलना नहीं है। जैसे आपको इंडोर में दिए हैं उसी तरह से आउटडोर में भी सप्लाई देना है। अब सेकंड नंबर पे हम ब्लू को लगाएंगे और थर्ड नंबर पे हम लगाएंगे ब्लैक को। यहाँ पे 3 पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पे ये जो अर्थिंग का हम दे रहे हैं वो बॉडी पे दे रहे हैं, इसलिए यहाँ पे सिर्फ 3 वायर और 4 वायर आ रहे हैं। अब यहाँ से दोनों डेड नट को हम ओपन कर लेंगे, क्योंकि हम अभी गैस को रिलीज़ करने का टाइम है हमारा। तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, हमें गेज लगाना होगा, क्योंकि जो हमारे पाइप में हवा है उस हवा को हम वैक्यूम करेंगे। या तो आप वैक्यूम पंप से वैक्यूम कर सकते हैं, या तो आप इसी गैस के सहारे से आप निकाल सकते हैं बाहर। आप देख सकते हैं, आप कनेक्ट कर लेंगे हम गेज को। उसके बाद हम डिस्चार्ज लाइन को ओपन करेंगे। यहाँ से गेज को हम ओपन कर लेंगे और डिस्चार्ज लाइन को थोड़ा सा खोलेंगे। डिस्चार्ज लाइन को जब हम खोलेंगे वो तो हमारा इंडोर से होते हुए फिर सक्शन के रास्ते बाहर निकल जाएगा वो हवा, जितना हवा है पाइप के अंदर। तो और गेज को हम खोल के रखेंगे और यहाँ से हम ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ से निकल रहा है हमारा हवा, जितना भी हवा था पाइप में हवा निकल गया। इस तरह से आप वैक्यूम कर सकते हैं, या तो वैक्यूम पंप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ से गेज को हम क्लोज कर देंगे और यहाँ से हम डिस्चार्ज को थोड़ा सा खोलेंगे, क्योंकि हमें लीकेज चेक करना है। डिस्चार्ज को खोलेंगे, कम से कम 100 का प्रेशर देंगे। 80, 90 या 100 तक का प्रेशर आप दे सकते हैं लीकेज चेक करने के लिए। तो यहाँ से हम खोलेंगे और लीकेज या तो साबुन की झाग से आप चेक कर सकते हैं, या तो थोड़ी देर वेट कर सकते हैं। आप गेज में जितना प्रेशर दिया है आपने 20-25 मिनट देख सकते हैं कि कितने देर में हमारा निकल रहा है। अब यहाँ से दोनों पाइप को हम खोल देंगे लीकेज चेक करने के बाद। यहाँ से दोनों पाइप हम खोल देंगे और डेड नट को फिर वापस टाइट कर देंगे, क्योंकि ये हमारा काम ख़त्म हो गया यहाँ से। अब देख सकते हैं हमारा कनेक्शन भी हो गया और ये पाइप भी कनेक्ट हो गया। अब सिर्फ स्टार्ट करना है एयर कंडीशनर को। लीकेज आपने चेक कर लिया है। अब ये हमारा फुल इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अभी इसे हम साइड कवर को भी बंद कर देंगे, जहाँ से आपका
तो दोस्तों देखा आपने कितना आसान है स्प्लिट एयर कंडीशनर को इंस्टॉल करना। इस तरह से हम किसी भी स्प्लिट एयर कंडीशनर को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक अमरेश एसी टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।